वीरेंद्र जी, क्या कर रहे हो मेरे सोना? आई लव यू जी। आपसे ना एक बात कहना था हमें। वीरेंद्र जी, क्या मेरी याद नहीं आती आपको? 2-3 दिन से देख रहे हैं कि आप मेरे से आजकल बात ही नहीं कर रहे हो। आखिर क्यों? ऐसा क्या कह दिया मैंने, या ऐसा कौन सा गलती हो गया मेरे से? और कोई भी गलती हुआ हो तो सॉरी उसके लिए। हाँ, बट इस तरह से आप उदास मत रहो, मुझे अच्छा नहीं लगता वीरेंद्र जी। आई लव यू।